باب على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون سورہ یونس کی آیت نمبر 5 اور 6 فرمایا هو الذی جعل الشمس ضیاء اللہ تعالیٰ کی ذات وہ ہے جس نے سورج کو سراپا روشنی بنایا جگمگاتی روشنی والقمر نورا اور چاند کو نورانی بنایا وقدرہ منازل اور چاند کے سفر کے لیے منزلیں مقرر کر دی لتعلموا عدد السنین تاکہ تم لوگ سالوں کا حساب معلوم کر سکو والحساب اور مہینوں کا حساب معلوم کر سکو ما خلق اللہ ذالک الا بالحق یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے یوں ہی بلا مقصد پیدا نہیں کر لیا یفصل الآیات اللہ تعالیٰ کھول کھول کر کے یہ دلائل اور نشانیاں بیان کرتا ہے لقومی یعلمون ان لوگوں کے لیے جو سمجھ رکھتے ہیں ان فی اختلاف اللیل والنہار حقیقت یہ ہے کہ رات اور دن کے آگے پیچھے آنے میں وما خلق اللہ فی السماوات والارض اور اللہ تعالیٰ نے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں پیدا کیا ہے اس میں لآیات دلائل ہیں نشانیاں ہیں لِقَوْمِ يَتَّقُونَ ان لوگوں کے لیے جن کے دل میں خدا کا خوف ہے جو ڈر رکھتے ہیں اس سے پچھلی آیتوں میں یہاں سے بات شروع ہوئی تھی نا کہ اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمینوں کو 6 دن میں پیدا کیا پھر اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہوا یدبر الامر اور اللہ تعالیٰ نے ساری اس کائنات کا نظام چلانے کا سلسلہ شروع کر دیا ہر کام کی تدبیر یعنی انتظام کرنا اسی تدبیر کا ایک حصہ یہ بھی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات وہ ہے جس نے سورج کو سراپا روشنی بنایا یعنی اس میں بھی غور کریں آپ کتنا عظیم الشان ایک ستارہ ہے یا سیارہ ہے جو زمین سے لاکھوں گنا بڑا ہے وہ پورا ایک شعلہ ہے سراپا روشنی ہے یعنی پورا روشنی روشنی ہے کچھ اس کو ایک حصہ نہیں پورا ہی روشنی ہے آگ کا ایک شعلہ ہے اور اس کے مقابلے میں رات کے وقت چاند کو بنایا اس کی روشنی ٹھنڈی ٹھنڈی ہے اس لیے کہا کہ چاند کو نورانی بنایا نور ٹھنڈی روشنی زیادہ تیز چمکدار جگمگاتی روشنی اس میں تپش بھی ہے اور ایک تو ان کا اتنا بڑا حجم ہے اتنا بڑا وجود ہے اور اسے چمک رہے ہیں سوچنے کی بات ہے نا کہ یہ کتنی بڑی سائنس ہے اس کے پیچھے اتنی بڑی حکمت ہے اتنے بڑے سیارے جو زمین سے لاکھوں گنا بڑے ہیں
कैसे फ़ज़ा में मुअल्लक किए हुए हैं, रोशन है। और फिर आगे फरमाया कि इनको इसलिए बनाया है, एक एक हिकमत यहाँ बताएं, ताकि तुम इन दोनों के ज़रिए से नहीं, उसके बाद ये कि फिर चांद के लिए हमने मंजिलें बनाई हैं, सूरज के लिए भी है वही मंजिलें, इनके सफ़र की मंजिलें हैं, यानी जो मंजिल से मुराद ये जो पूरा फासला तय करते हैं ना, फासला जो ये तय करते हैं, तो इस फासले को रोज़ाना जितना तय करता है चांद हर रात, उसको एक मंजिल कहते हैं। तो चांद के लिए हमने मंजिलें बनाई, चुनाचे तमाम इल्मे हयात वाले साइंसदान इस बात को मानते हैं कि बाकायदा चांद की और सूरज की मंजिलें हैं। चांद की 28 मंजिलें, चांद हर रात एक मंजिल में पहुँचता है, तुलू ने जब तुलू होता है, जब वो हिलाल होता है उस रात से वो एक मंजिल है उसकी, 2 तारीख को दूसरी मंजिल, 3 तारीख को तीसरी मंजिल, तो ये 28 मंजिलें होती हैं उसकी। उसके बाद 2 दिन, अगर महीना 30 का है तो 2 दिन चांद छुप जाता है, 28 की आखिर में फिर बिल्कुल छोटा सा हिलाल की शक्ल में नज़र आता है, फिर गायब। और अगर महीना 29 का है तो 1 दिन गायब रहता है, फिर यकम को फिर तुलू होता है। तो इसलिए इस तरह से इसकी मंजिलें 28 बनती हैं। सूरज की भी बिल्कुल यही मंजिलें हैं, लेकिन सूरज का हम आप जो हम लोग जो इल्मे हयात को नहीं जानते, तो हम सूरज को मुशाहदे से नहीं, यानी आंखों से नहीं देख सकते कि इस वक्त, चांद का तो रोज़ाना पता चलता है रात को देख, लेकिन सूरज चूँकि दिन के वक्त होता है तो वो आम आदमियों के मुशाहदे से उसकी मंजिल का नहीं पता चलता। उसके लिए बाकायदा आलात रसद जिसको कहते हैं, उसमें वो रियाजी के हिसाबात हैं पूरे, उसके उस इल्म को जानने वाले समझते हैं कि सूरज आज किस मंजिल में। तो सूरज चांद की जो मंजिल है ना, तो सूरज इस एक मंजिल में 11 दिन गुजारता है, और इस तरह से सूरज की कुछ कुल मंजिलें बन जाती हैं 360 या 365। तो सूरज का दौरा यानी ये मंजिलें पूरी होती हैं साल के बाद, सूरज का जो दौरा है वो 1 साल का है, और चांद का दौरा 1 महीने का होता है, 1 महीने में वो ख़त्म होकर गायब होकर फिर नए सिरे से शुरू कर देता है। तो सूरज का पूरा 1 साल लगता है। ये जो मंजिलें रखी गई हैं और ये जो दौरा है सूरज का, जो चक्कर है, तो उसका जो दौरा, वो 2 तरह के उसके दौरे हैं, चक्कर हैं। एक तो वो अपने जहाँ अल्लाह ताला ने उसको यूँ समझे कि उसको टांगा हुआ है ना, तो वो लट्टू की तरह ख़ुद उस जगह पर यूँ भी घूम, ये ज़मीन उसके घूमती है, तो दिन रात बनते हैं, फिर ज़मीन का जो चांद के इर्द-गिर्द पूरा 1 साल का वो होता है। तो सूरज की जो ये मंजिलें हैं, चाहे ज़मीन उसके इर्द-गिर्द घूमे या जो भी, लेकिन मनाजिल ये बनती हैं, और चांद की ये इतने ज़बरदस्त निज़ाम के तहत हैं कि सदियां बीत गई, इंसानों को पता कि इस सिस्टम में कभी रत्ती बराबर फ़र्क नहीं आता, और अगर आ जाए तो दुनिया में इनकलाब आ जाए, धर्म भरम हो जाए। ये कहते हैं ना कि जो ये जितने ज़मीन है, सूरज है, चांद है, जितने फासले पर ये हैं, ख़ुद इसमें बड़ी हिकमत है। असल ये कहते हैं कि अगर चांद और ज़मीन के दरमियान जो फासला है, अगर एक रत्ती भी एक इंच भी ये फासला करीब हो जाए, कहते हैं कि ज़मीन वो क्या हो जाए, बारिशों से और सैलाबों से तबाह हो जाएगी, और ज़्यादा हो जाए तो खुश्क साली से ख़त्म हो जाए। यदि ऐसा साइंटिफिक इतना ज़बरदस्त निज़ाम, यही सूरज के जो जितने भी ये फासले रखे हुए हैं, ये तो एक इनका, फिर इनका जो ये दौरा है
उसके अंदर और बहुत हिकमतें हैं। एक यहाँ ये बयान फरमाया जो आम लोग समझते हैं कि ये हमने इसलिए ये दौरा रखा है, मंजिलें रखी हैं, ताकि तुम सालों का हिसाब कर सको, महीनों का हिसाब कर सको, दिनों का हिसाब कर सकोगे, घंटों का हिसाब कर सकोगे। वही से सूरज और चांद पर, महीनों का हिसाब चांद के महीने, उसी से साल बनते हैं। और कितनी दुनिया का निज़ाम है इस पर, महीनों पर, दिनों पर, सालों पर मबनी है ना। लोगों की उम्रें हैं, फसलें हैं, जानवरों की उम्रें हैं, तालीम की आप देखें डिग्रियां हैं, और अब तो हुकूमतों की भी उम्रें हैं, 5 साल, 3 साल, मुलाजमों की उम्रें हैं, 65 साल में पता नहीं 60 साल में रिटायर होंगे, इतने साल हो गए। तो ये साल और महीने और दिन हैं इस कायनात में इंसानों का, इसके साथ बहुत ज़्यादा निज़ाम की, फ़ायदे की, मसलियत की वाबस्तगी है। तो एक जुमले में फरमा दिया, और ये सब सूरज और चांद के साथ है। सूरज चांद नहीं होंगे तो कहाँ से साल का हिसाब कैसे होगा, महीनों का कैसे होगा, दिनों का कैसे होगा, घंटों का कैसे होगा। तो ये अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये हमने इसलिए बनाया ताकि तुम सालों का हिसाब कर सको, महीनों का हिसाब कर सको, दिन और औकात और घंटों का भी हिसाब रख सको। ये एक मामूली सी हिकमत बताइए, मामूली नहीं, बहुत बड़ी है, लेकिन एक बताइए। लेकिन इसके साथ आप देखते हैं, सबको पता है सूरज की धूप और रोशनी से फसलें पकती हैं, फल पकते हैं, और ज़मीन के अंदर सेहत और ये चीज़ें, यानी ज़िंदगी और हयात जो इस कायनात के अंदर, चाहे इंसानों की हो, जानवरों की हो, फल फ्रूट नबातात फसलों की हो, ये दोनों रोशनियों का उसके साथ बहुत ताल्लुक़ है। ये दोनों रोशनी अगर ख़त्म हो जाए तो ये हयात ख़त्म हो जाए। सूरज और चांद की जो जिस तरीके से अल्लाह ने रखे हैं, सितारों की रोशनी भी इसी में शामिल है, उसमें फलों में और चीज़ों में रस पैदा होता है, कहते हैं फूलों में खुशबू पैदा होता है, उस रोशनी में अल्लाह ने ऐसी चीज़ रखी हुई है। इसी से मौसम बनते हैं, इसी से गर्मी सर्दी होती है। और तो जिस दुनिया, ये जो पूरी कायनात है, इस कायनात की ज़िंदगी और इस ज़िंदगी का बाकी रहना, ये इस निज़ाम के साथ है जो सूरज चांद और ज़मीन के साथ। अगर सूरज चांद को दरमियान से हटा देंगे तो ये निज़ाम, ये ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी, ज़िंदगी का वजूद नहीं हो सकता इस कायनात में अगर सूरज चांद को भी इसे निकाल दें। तो उस ज़िंदगी के जितने भी आप तकाज़े हैं, जितनी चीज़ें हैं, वो इसके साथ मुतालिक हैं। तो ये अल्लाह ताला एक तो इसमें ये बता रहे हैं। अब जो हमारे समझने की बात है, एक तो साइंस भी इस चीज़ को देखती है ना, साइंसदान भी देखता है, लेकिन उसकी नज़र इससे आगे नहीं जाती कि ये हो रहा है। वो सिर्फ ये देखता है कि अच्छा, सूरज चांद के दरमियान इतना फासला है, चांद और ज़मीन के दरमियान इतना फासला है, चांद की ये खसूसियात हैं, ज़मीन पर पड़ती हैं तो उससे ये होता है, सूरज की धूप से ये होता है, वो ये तो समझता है, लेकिन इसका क्या मकसद है ये वो नहीं समझता। जो हो रहा है बस वो पहचानता है कि इसके पीछे क्या है। तो अल्लाह ताला इस आयत में, ये पूरी सूरत जो है वो मक्की है ना, तो मुशरिक इंसानों की को साइंसी मालूमात फराहम करना मकसद नहीं है सूरत का। ये जो कुछ साइंस से मुतल्लिक चीज़ें हैं उनका थोड़ा सा जिक्र करके तो असल मकसद की तरफ बुलाना है। ये साइंसी मालूमात, ये कुरान का मौजू नहीं है ना, ये कोई अजीम चीज़ है, अगर कोई सोचे इससे हैरान हो। ये तो इंसान भी साइंस की मालूमात अपनी कोशिश से कर लेते हैं ना। जो पैगाम कुरान देना चाहता है वो बहुत बड़ी तादाद लोगों की उस पैगाम तक, उस इल्म तक नहीं पहुँच सकती। इसलिए अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से इंसानों को बचाया। वो क्या है? नंबर एक कि इतना मरबूत और मुनज़्ज़म सिस्टम जो कायनात का है, और इतना अजीम शान, इतना बड़ा, हैवी, खुद सोचो कि ये खुद ब खुद हो सकता है? ज़रूर इसके पीछे एक हस्ती है, कोई कुव्वत है, कोई ताकत है। तो पहला सबक, पहला जो अकीदा बनाना है वो ये है कि अल्लाह ताला के वजूद के कायल हो जाओ। ये खुद से नहीं हो सकती ये चीज़ें। नंबर दो,
इस सारे निज़ाम के चलाने में मुशरिकीन मक्का भी ये कहते थे कि अल्लाह अकेला है, ये जो कायनात का निज़ाम है इसको वो भी कहते थे कि इसमें अल्लाह ताला तने तनहा बिला शिरकत गैरे अल्लाह ताला खुद ही ये कर रहा है। तो बतलाना ये चाहते हैं अल्लाह ताला कि कायनात का इतना बड़ा निज़ाम अगर अल्लाह चला रहा है, उसको किसी शरीक की किसी मददगार की ज़रूरत नहीं, तो इंसानों तुम्हारी छोटी छोटी ज़रूरतों में वो क्यों शरीक रखेगा। इंसान अपनी ज़रूरतों में ये समझते हैं ना, वो बुतों के पास जाते थे ना कि ये बेटा दे देगा और ये मुसीबत दूर करेगा, ये जंग में फतह दे देगा, ये बारिश बरसाएगा, ये फलां करेगा, अपनी तरफ से ऐसे मन घड़त बनाई हुई थी ना बातें। जैसे हिंदू ने वो देवियाँ और देवताएँ बना दिए होते हैं, बनाए हुए बड़े बड़े पहाड़ों पर उनके बुत हैं, अब भी वो साइंसी लिहाज से देखें वो कोई कम अकलमंद नहीं है, रियाजी में तो हिंदू सबसे आगे हैं, साइंस टेक्नोलॉजी में पीछे थोड़ी। लेकिन जो वो अकल है वो अकल नहीं जो अल्लाह ताला की तौहीद तक पहुंचा सके, वो अल्लाह के नबी के ज़रिए से और कुरान के ज़रिए से ही समझ में आएगी। तो ये क्या बताया, एक ये कि अल्लाह ताला का वजूद और हस्ती है, इस नंबर दो कि अल्लाह ताला इस पूरी कायनात को चलाने में किसी और का मोहताज नहीं, कोई उसका शरीक नहीं। तो आए इंसानों तुम्हारी जो ज़रूरतें हैं छोटी छोटी, इसमें किसी में भी किसी शरीक की अल्लाह को कोई ज़रूरत नहीं। युदब्बिरुल अम्र, यानी वो किसी दिन छुट्टी भी नहीं की, अल्लाह ने इस कायनात को बनाते ही सारा नज़्म व ज़ब्त उसकी तदबीर उसके हाथ में है, ज़मीन में आसमानों में जो कुछ हो रहा है। तो इंसान के साथ जो कुछ हो रहा है, उसको खुशी पेश आ रही है, गमी पेश आ रही है, मुसीबत आ रही है या आसानी आ रही है, जो कुछ भी हालात है ये सब अल्लाह के गिरफ्त और कंट्रोल में है। वही जिंदगी देता है, वही मौत देता है, वही पैदा करता है, वही मारता है, वही हाजतें पूरी करता है, वही खुशी देता है, वही गम देता है, वो गम दूर भी वही करता है। यानी अल्लाह के सिवा किसी तरफ आपकी तवज्जो नहीं जानी चाहिए कि कोई और ये काम इसकी ठेकेदारी किसी और को दे दी है, ऐसा हरगिज़ नहीं है। देखिए असल जो अल्लाह के साथ बंदे का ताल्लुक होता है ना, जब वो अंदर से सोचता है कि मेरी हर बिगड़ी उसी से बनेगी, मेरा हर मफाद उसी से वाबस्ता है, तब सही दिल में मोहब्बत भी आएगी, इबादत भी आएगी। जब दिल में यह है कि कोई और भी मेरा कारोबार मेरा काम कर सकता है, तो वो एहतियाज, वो बंदगी, वो तड़प, वो जो मोहताजगी जो अल्लाह ताला की तरफ होनी चाहिए नहीं हो सकती। और यही चीज़ अल्लाह को बर्दाश्त नहीं है कि तुम क्यों किसी और से तवक्को लगाकर बैठे हुए हो, जो इतनी अजीम शान कायनात को तुम देख रहे हो कि इसका कोई बनाने वाला है, और वो एक है, दो तीन नहीं है, दो तीनों तो आज तक तुम भी देख लेते, तारीख में पढ़ते कि पिछली 1500 साल पहले सूरज शुमाल से निकलता था, अब मशरक से निकलता है, कोई तब्दीलियाँ हुई हैं उसमें, चांद यूँ था, सारे गड़बड़, एक हुकूमत चली गई दूसरी आ गई, कभी नज़म में कोई होता ना एक ही चीज़ चली है, तो इसलिए एक ही चला रहा है, कोई दूसरा है नहीं, किसी दूसरे की राय नहीं है। तो जब वो इतनी सारी कायनात को चला रहा है तो तुम्हारी छोटी छोटी ज़रूरतों को भी वही चला रहा है। तुम अपनी ज़रूरतों के लिए, अपनी हाजतों के लिए दिल से उसी की तरफ तवज्जो रखा करो, किसी और से उम्मीद मत रखो। तीसरी बात कि जब अल्लाह ताला इस दुनिया के इतने अजीम शान कायनात को इतना बड़ा निज़ाम चला रहा है, क्यों? दुनिया की ज़िंदगी के लिए। जब अल्लाह ने पैदा किया ना तो ये सारी चीज़ें जिंदा, दुनिया की हयात बाकी रहे, इंसान है, जानवर है, दरिंदे, परिंदे, दरख्त, सारी चीज़ें, ये सिस्टम इसीलिए ना, ये हयात बाकी नहीं रहेगी ना, तो थोड़ी सी ज़िंदगी की हयात को बाकी रखने के लिए अल्लाह ने इतना भारी भरकम सिस्टम बनाया। तो ख़ुद सोचो, अल्लाह ताला जब ये कहता है कि मैंने इस जहान को थोड़े अरसे के लिए बनाया, इसके बाद अगला जहान असली है, तुम किसी और, फ़र्ज़ करो किसी और सैारे में जाओगे और कक्षा में जाओगे, ये कक्षा नहीं होगी, फ़र्ज़ करो, तो
तो आप कुछ सोचो कि उसका कुछ इंतज़ाम अल्लाह ने किया होगा कि नहीं, तो उसका करना चाहिए ना कि अच्छा वहाँ जाने के लिए हमें क्या करना होगा। तो अल्लाह ने अपने रसूलों को भेजने का सिलसिला, किताबें उतारने का सिलसिला, या अहकाम भेजने का सिलसिला इसीलिए रखा है उस जहान को बेहतर करने के लिए। जब इस दुनिया के निज़ाम को बेहतर करने के लिए इतना अजीब व गरीब मुहैयरुल सिस्टम बनाया है, तो वहाँ जाने की तैयारी के लिए अल्लाह ने कोई बंदोबस्त हमें नहीं बताया क्या करना है, ये कैसे मुमकिन हो सकता है। तो ये भी गोया खुद समझो इस बात को कि जो अल्लाह के नबी आए, ये कुरान आया, ये इसीलिए तुम्हारे लिए आया है कि ये तुम्हारे इस जान की भी खैरें हैं इसमें, लेकिन असल पेश नज़र ये है कि वो ज़िंदगी तुम्हारी अच्छी हो। तो अल्लाह चाहते हैं कि उस ज़िंदगी के लिए तुम्हें यहाँ कुछ कवानीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजार करके जाना पड़ेगा। तो पहली बात ये हुई कि इतना जो निज़ाम है उसकी तरफ इशारा करके ये बतला दिया कि अल्लाह ताला की एक हस्ती पीछे मौजूद है, ये सारा निज़ाम चल रहा है। नंबर दो, वह अकेली है, वहदा उला शरीक है, उसके साथ कोई शरीक नहीं। इसी के साथ ये समझा दिया कि जब इतनी सारी सिस्टम में वो किसी का मोहताज नहीं है, तुम्हारी ज़रूरतों और हाजतों में भी वो किसी शरीक का मोहताज नहीं हो सकता, ये कभी दिल में मत लो। और तीसरी बात यह कि जब इस दुनिया की ज़िंदगी के लिए, चाहे इंसानों की हो जिनकी भी, असल तो इंसान ही है, अल्लाह ने इतना बड़ा निज़ाम बनाया है, तो आखिरत का जहान जो इससे कई गुना अजीम शान है, उसके लिए इंसान की तैयारी के लिए कोई इंतज़ाम नहीं किया होगा। वो क्या इंतज़ाम है कि इंसान यहाँ से क्या वो तैयारी कर देता है, कुछ तो होगा ना, यानी अल्लाह ने पहले यहाँ भेजा है, इसके बाद वहाँ भेजना है, तो भाई क्यों किया है? खुद इंसानी अकल में आता है ना कि कोई इंतज़ाम तो होगा, कि कुछ हमने करना होगा। तो खुद ब खुद समय में आता है कि ज़रूर होना चाहिए कि अल्लाह ताला हमें कोई ज़िंदगी गुजारने का दस्तूर, कुछ आमाल, कोई तरीके, कुछ चीज़ें होता है, इसलिए अल्लाह ने अपने नबी भेजे, इसलिए किताबों का सिलसिला। तो यानी ये इंसानों की भलाई के लिए है। आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो लोग लड़ते थे, इख्तलाफ करते थे ना, तो ये बताया कि ये तुम्हारे फ़ायदे की चीज़ है, तुम इससे इख्तलाफ करते हो, ये लड़ने की चीज़ नहीं है, हमारे लिए भी ये। और फिर फरमाया मा खलकल्लाहु ज़ालिका इल्ला बिलहक़, ये सारी कायनात की जो चीज़ें ना, ये ऐसी ही पैदा करती बेमकसद, जो मैंने थोड़ा इशारा किया कि हर चीज़ के फ़वाद और असरा, जिस चीज़ को जहाँ रखा है ना उससे हट जाए तो वो इस कायनात में जो फ़ायदे और जो उसके हिकमत के जो असरात हैं वो फिर नहीं रहेंगे। बिल्कुल ठीक ठीक चीज़ है। और अगली आयत में फरमाया कि रात का आना जाना और आसमानों में और ज़मीनों में जो कुछ अल्लाह ने पैदा किया, इस सब में बड़ी निशानियाँ उन लोगों के लिए जो दिल में कोई खौफ़ खुदा रखते हैं, कि वो गौर करें अंदर तो उनको बहुत कुछ दलाइल मालूम होंगे, निशानियाँ मालूम होंगी, अल्लाह की तरह पता चलेगा कि भाई जिस रुख पर हम जा रहे हैं ना अपनी सोच, ये बिल्कुल सही नहीं है। कैसे हो सकता है कि हर इंसान को अपनी अपनी मर्जी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना है, तो किसी और के हाथ में है सब कुछ, और वो ऐसी दाना बीना फहम समझ बूझ वाली हस्ती है, तो ज़ाहिर है वो हमसे कुछ चाहती होगी, वो हस्ती वो ज़ात वही अल्लाह ताला की ज़ात और हस्ती, खुद ही समझ में आ जाएगा। देखिए ये जो रोज़ाना इतना बड़ा इनकलाब होता है ना, किसी आदमी को फ़र्ज करें एक समझाने के लिए, कोई आदमी कोई बच्चा पैदा हो ज़ेरे ज़मीन किसी तहखाने में, किसी बहुत बड़ा कोई ज़ेरे ज़मीन निज़ाम हो, तो वो उसी में खाता पीता, उसी में जवान हो जाए, हो समझदार, उसने ना बाहर की दुनिया कभी देखी ना, उसको पता है कि सूरज दिखता है, दिन होता है, रात होता है, उसको कुछ नहीं, उसको एक ही जैसा माहौल उसने देखा। फिर उसको अचानक जब वो समझदार हो जाए तो रात के वक्त उसको बाहर ज़मीन पर ले, और ये आज शहरों वाला माहौल ना, पुराना माहौल है जिसमें ज़मीन पर तारीखी है, आसमान पर सितारे और सारी चीज़ें झिलमिला रही, तो एकदम हैरत, उसके लिए हैरत होगी कि ये क्या है, सुभान अल्लाह, ये ऊपर क्या है, इतने सितारे, ये क्या चीज़ें हैं। इसी तरह जब सुबह होगी और जब वो देखेगा कि सूरज तुलू हो रहा, तो उसकी हैरत की कोई इंतहा है, कि ये इतना सब कुछ रोशन ही रोशन, इतनी बड़ी चीज़, तो वो समझेगा ना कि ये पहले बिल्कुल अंधेरा था और इतनी चीज़ें चमक रही थी छोटी छोटी और बहुत दूर थी,
फिर ये एक चीज़ आई है, उससे इतनी अजीब शान के तू तो अंधेरा ख़त्म हो गया। ये क्या है, ये कैसे हो रहा है? और जब सूर्य डूबेगा अंधेरा हो जाएगा, इतनी बड़ी चीज़ किधर चली? तो हम चूंकि पैदा होते ही दुनिया का ये फितरी निज़ाम देखते हैं, इसलिए हमारे लिए कोई अजीब नहीं है। रोज़ाना जो सुबह होती है, फिर दिन होता है, सूर्य तुलु होता है, वो गुरूब हो जाता है, फिर रात शुरू हो जाती है। हालांकि रोज़ाना इतना बड़ा एक हादसा होता है रोज़ाना कि इंसान गौर करे ना इसमें, तो ये ही भी समझने के लिए बहुत कुछ कि किसी हस्ती ने यह निज़ाम बनाया हुआ है इतना, जिसकी इतनी बड़ी ताकत है, तो मैं उसके दस्ते कुदरत से कैसे बाहर हूं? ये तो उसकी बर्दाश्त है, उसका हिल्म है, वो तो हमें नहीं पकड़ता। तो ये रात और दिन के आने जाने में और आसमानों और जमीनों में जो कुछ पैदा किया है, इन सब में अब देखें आप जमीन के ऊपर अल्लाह ताला ने क्या क्या चीजें पैदा की है। समुंदर है, दरिया है, खेतियां हैं, जंगल है, सहरा है, किस्म किस्म के जानवर हैं, दरिंदे हैं, परिंदे हैं, फिर इंसान कई बोलियों के, कई रंग के, कई नस्ल के, और फिर क्या क्या निज़ाम आसमानों में देखें। तो ये जितना आदमी गौर करेगा तो अल्लाह ताला का वहदानियत किसी एक हस्ती के हाथ में है ये सब कुछ, और ऐसी हस्ती है कि वो ज़रूर हमसे उसका कोई मतालबा होगा, उसका कोई तकाजा होगा, इसलिए कि हमें भी अल्लाह ने एक सोच समझ और अक्ल अता की है। हम भी समझते हैं कि ऐसी समझ बूझ वाली मखलूक जिस हस्ती ने बनाई है उसने इसको ऐसे ही छोड़ दिया, कैसे हो सकता है? हमारे बनाने का भी कोई मकसद होगा, उसने क्यों बनाया हमने? ये चीज़ें तो समझ में आती हैं इंसान के इस फायदे में, इस फायदे में, जितना देखेंगे इंसानों को इस कायनात की हयात और ज़िंदगी और बका के लिए उनके फ़ायदे समझ में आएंगे। इंसान खुद सोचे भी क्यों, वो है ना कि सारा जहाँ तेरे वास्ते, तू खुदा के वास्ते, वमा खलकुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, कि सिर्फ अल्लाह के बंदे बन, ये अल्लाह ताला की हिकमत और मंशा थी कि मैं ऐसी मखलूक बनाऊंगा जो बिल्कुल मेरी नायब बन करके रहेगी। नायब बन करके रहने का क्या मतलब? यही है ना, हर इंसान को एक इख्तियार दिया, अकल दी है, समझ दी, बाकी सारी मखलूक तो ऐसी नहीं है। इंसान को अकल और इख्तियार, तो ये निशानियाँ हैं उन लोगों के लिए जो दिल में खौफ खुदा रखते हैं। अल्लाह ताला हम सबको अल्लाह ताला की जिस निशानियों से जो सबक मिलना चाहिए, लेना चाहिए, हमें लेने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारे दिल में कुरान का ये पैगाम उतारते हैं। वाखिर दुआ। www.darsequran.com